नया रेलवे स्टेशन में यह सब बात छे या आलो छी यहाँ ककरा पूछबो। अच्छा एकरा पूछी देखी नेता। ए भाई साहब अभी ट्रेन कहाँ छ? पटरी पर। पटरी पर? हाँ। ए जगह का नाम बता ना। जगह का नाम हम बाहर जाने के लिए कहाँ? लोकेशन देख ले जाने से। लोकेशन देख लो ली वहाँ मामू घर वाला। मामू घर वाला? हाँ। ए कहाँ के मामू घर तरह? नजर ना। ए हमरा क्यों मालूम जो मामू घर तरह कहाँ छे? नजर तो हमारा लाड़ पूछ ले। कितना हरामी आदमी छे। नजर देख ले तो जो